सीएम योगी को सौंपी गई है कोडिन केस की रिपोर्ट और रिपोर्ट में इंटरनेशनल तस्करी कनेक्शन का जिक्र हुआ है। 12 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए कोडिन बैन है। कोडिन दवा के तौर पर वैध, माफियाओं ने बनाया जखीरा। नशे के लिए बिना प्रिस्क्रिप्शन बाजार में डायवर्जन, सुपर स्टॉकिस्ट से रिटेलर तक ड्रग माफिया की सप्लाई चेन। यूपी सरकार ने स्लीपिंग पिल्स पर भी अभियान चलाया। तो ये बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं।